दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हो आप सब? आई होप सब अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ और मैं आप लोगों के सामने फिर आज लेकर आई हूँ न्यू चैलेंज, जिसके लिए मुझे कमेंट आया था। मैंने अभी जो है एक नोज़ ब्लोइंग का डाला था वीडियो, तो उसी पे मुझे कमेंट आ रहे थे। तो उसमें तो 2-3 चैलेंज के मुझे आए हैं कमेंट, तो मैं धीरे धीरे करके करूँगी, एक साथ तो सारे नहीं हो सकते हैं। और नोज़ ब्लोइंग को ही लेके मुझे जो है एक और तरीके से बोला गया कि नोज़ ब्लोइंग वॉश बेसिंग के साथ, तो मेरे ख्याल वॉश बेसिंग नहीं है, तो मैं सॉरी वो नहीं कर सकती हूँ। और मुझे ये जो चैलेंज मैं करने जा रही हूँ ये है नोज़ ब्लोइंग आफ्टर सीजनिंग। तो पहले मुझे नोज़ ब्लोइंग करना है, उसके बाद फिर सीजनिंग करनी है। देखते हैं मुझे छींकें आती हैं कि नहीं आती हैं, क्योंकि मुझे नहीं पता कि छींकें आएंगी कि नहीं। और मुझे छींकें लाने के लिए ज़्यादा कुछ नहीं पता है, क्या करते हैं क्या नहीं करते, क्योंकि मैंने लाइफ में कभी ऐसा नहीं किया है। हाँ, मेरा एक बचपन में मेरा एक चाचा था, मतलब कि सबसे छोटा चाचा है, वो ऐसी हरकतें करता था। तो मुझे नहीं पता था कि ये आगे चल के इसका कोई चैलेंज भी बन जाएगा, क्योंकि वो अक्सर जो है अपने नाक में गुदगुदी सी करके और छींके मारता था। तो उसको देख के बहुत गुस्सा मतलब वो देख के बहुत गुस्सा आता था, ये क्या करता रहता है। और आज उसी चीज़ के लिए मुझे चैलेंज करने को बोला गया है, तो मुझे याद आ गया वो बात। तो चलिए शुरू करते हैं। और मैंने फ़ैन बंद किया है और आज बारिश बहुत सुबह से हो रही है, तो थोड़ा ठंडा सा भी मौसम हो गया है। तो चलिए शुरू करते हैं। मैंने पहले भी ट्राई किया, आप लोग जो देखना चाह रहे थे वैसा कुछ नहीं हुआ। और मुझे वो जो सिस्टर ने मुझे वो नोज़ ब्लोइंग का चैलेंज का बोला था, तो उनका कमेंट आया था, बट वो स्पैम में चला गया, तो मैं नहीं पढ़ पाई कि वो किस चैलेंज के लिए बोल रही थी। तो इसलिए कि वो अगर फिर से मेरी वीडियो देखें तो प्लीज़ थोड़ी सी वीडियो देखने के बाद आप कमेंट करें, क्योंकि अगर बिना वीडियो देखे आप कमेंट कर देते हैं तो वो स्पैम में चला जाता है, फिर वो ओपन नहीं होता, तो हमें नहीं पता चलता आप क्या कमेंट कर रहे हो। तो चलिए शुरू करते हैं। आज तो मुझे लग रहा है कहीं कुछ गड़बड़ ना हो जाए, क्योंकि मौसम भी ठंडा सा है और हो रहा है कुछ। नहीं हो रहा है, देख लीजिए, ये पसीना है। तो उस दिन जो मैंने चैलेंज किया था, तो उसमें मेरी एक दीदी हैं, उनका मैसेज आया, इतना मत करो नहीं तो तुम्हारी नोज़ पिन अंदर चली जाएगी। तो दीदी, ये नोज़ पिन अंदर नहीं जाएगी, आप परेशान मत हो। नहीं हो रहा है ना, कान मेरे सुन्न होने लगते हैं ऐसा कर करके। नहीं हो रहा है ऐसा कुछ। तो देखा ना आप लोगों ने, ऐसा कुछ नहीं हो रहा है। अब मैं कोशिश तो कर रही हूँ ना, आप लोगों ने मुझे चैलेंज के लिए बोला। ऐसा लग रहा है कुकर की सीटी बोलती है, नाक नहीं, मेरी कुकर की सीटी बोल रही है। नहीं हो रहा है, मेरे कान सुन पड़ जाते हैं, थोड़ी देर के बाद कान खुलते हैं मेरे, सुन्न हो जाते हैं। तो ये तो नहीं हो रहा है। अब मैं छींके लाने की कोशिश करती हूँ, तो जिसके लिए मैंने 2 औजार लिए हैं। एक औजार है ये कान वाला बड्स, जिसे कान की सफाई करते हैं, और दूसरा औजार है मेरा मैच बॉक्स का ये तीली। तो ये 2 चीज़ें से मैं कोशिश करूँगी छींक लाने के लिए। तो चलिए देखते हैं होता है कि नहीं ये भी। तो स्टार्ट करते हैं। मुझे नहीं लगता कि मुझे छींक ऊक आएंगी, ये सारी चीज़ें कुछ नहीं कर सकती मेरा। ये देखिए, नहीं हो रहा है कुछ मुझे।
गुदगुदी सी होती है, लेकिन छींकें तो नहीं आ रही हैं। ऐसा कुछ फील ही नहीं हो रहा है कि छींकें आएंगी। गुदगुदी हो रही है बहुत, कोशिश कर रही हूँ। नहीं हो रहा है फ्रेंड्स। तो ये चैलेंज मुझे जिन्होंने दिया था, मैं उनका नाम नहीं याद है मुझे, तो आप देख रहे हो तो प्लीज़ देख लीजिए। मैं कोशिश कर रही हूँ पर हो कुछ नहीं रहा है। लग रही है मुझे, मतलब कि अजीब सा हो रहा है, लेकिन छींक नहीं आ रही है। तो ये तो फेल हो गया, नहीं हुआ कुछ। दूसरे औजार से ट्राई करते हैं, तो शायद ये काम कर दे। लग नहीं रहा है मुझे कि इससे भी कुछ होगा। हो गया हो गया हो गया हो गया, ये काम आ गया ये औजार, लेकिन एक ही छींक आई है। तो आपने जो चैलेंज दिया वो हुआ। अभी शायद और छींकें आएंगी, ऐसा फील हो रहा है। ये औजार बड़े काम का है लग रहा है। फिर से करती हूँ, एक ही छींक आई। दो छींक हो गई, दो छींक आ गई मुझे, और अभी भी ऐसा लग रहा है छींकें आएंगी। बहुत गुदगुदी हो रही है नाक में। तो ये औजार तो काम आ गया, बहुत काम की चीज़ है ये, इससे आ सकती है छींकें। गुदगुदी हो रही है अंदर। क्या क्या हो चैलेंज होते हैं। तो अब इससे ट्राई करती हूँ इधर। इस वाले नाक से तो होता ही नहीं है, सिर्फ इसी से ठीक होती है। एक बार और ट्राई कर देती हूँ, देखती हूँ आती है कि नहीं। 2 बार किया, 2 छींकें आई इससे। लास्ट बार और ट्राई कर रही हूँ। चार छींकें होंगी, तो अब नहीं होगा, क्योंकि मुझे यार दर्द भी हो रहा है और नाक में गुदगुदी हो रही है बहुत। तो आपने जो चैलेंज दिया मैंने पूरा किया,
तो आपको नोज़ ब्लोइंग के बाद नोज़ स्वीजलिंग भी किया, तो मुझे छींके भी आई, क्योंकि ये औजार तो फेल हो गया लेकिन ये औजार पास हो गया। ये छोटा सा औजार है लेकिन बहुत काम का चीज़ है। तो चलिए, इसी के साथ मैं वीडियो का भी एंड करूँगी। और किसी को अगर कोई अच्छा सा चैलेंज देना है तो दे सकता है, मैं करने की कोशिश करूँगी। और ये आपको मेरी छोटी सी कोशिश अच्छी लगी हो तो एक लाइक कर दीजिएगा, और प्लीज़ वीडियो को थोड़ा बहुत तो वॉच किया करिए। तो मैं मिलूँगी अब नेक्स्ट वीडियो में। आई होप आप लोगों को थोड़ा सा तो अच्छा लगा हो मेरी कोशिश। तो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। और जो मेरा पिछला वीडियो था उसे आप लोगों ने इतना प्यार दिया, उसके लिए दिल से धन्यवाद, दिल से शुक्रिया। इसी तरह मेरा साथ और प्यार बनाए रखिए, और प्लीज़ मेरे 1K करा दीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और बस थोड़े से ही बचे हैं, अगर वो थोड़ा सा हो गया तो मैं एक सीढ़ी तो चढ़ जाऊंगी, फिर दूसरी सीढ़ी रह जाएगा WT, वो भी धीरे धीरे पूरा हो जाएगा। तो चलिए, अगर नेक्स्ट कोई अच्छा सा चैलेंज हो तो प्लीज़ मुझे सजेस्ट कीजिएगा, मैं ज़रूर करने की कोशिश करूँगी। और अब मिलूँगी मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, गुड नाइट। अपना ध्यान रखिए, अपनों का ध्यान रखिए।